आज आरके सर्विस सेंटर में आया नॉर का ब्रेक एक्चुएटर, जो कि एक ऑयल टैंकर का था। हमने उसको खोल के चेक किया, उसमें पता लगा कि इसका जो डायफ्राम है वो ख़राब है और इसमें काफ़ी डस्ट थी। उस डस्ट को देखते हुए हमने इस पार्ट को बफ किया। जितनी भी एक्स्ट्रा डस्ट थी बाहर से अंदर से हमने सारी रिमूव करी। बफिंग प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद फिर हमने इसको डीजल से क्लीन किया। डीजल से क्लीन इसलिए किया जाता है कि ताकि छोटे छोटे जो भी डस्ट पार्टिकल है वो हट जाएं। फिर हमने इसमें डायफ्राम लगा के इसको फिटमेंट के लिए आगे भेजा। हाइड्रोलिक प्रेस का यूज़ करते हुए हमने सारी फिटमेंट कंप्लीट करी सेफली। फिर हमने ये कस्टमर को हैंड ओवर किया 3 महीने की वारंटी के साथ।